So let's take examples on flux density. So with the first question as, we have to calculate the flux passing through area of 3 meter square, which is normal to y direction at 6 centimeter. And they have given us the electric flux density also. So let us write the given terms. So in the first case, they have given us electric flux density as 10y into Ay square. This is the first quantity. Second term is, we have to calculate flux, and I mean psi find karna hai. So written psi is question marked, which is passing through area of 3 meter square. And again, surface area is given as 3 meter square with the fourth parameter, which is normal to y direction. And again, y direction mein hai, aur jiska distance hai 6 centimeter. So y direction mein jo distance hai, wo hai 6 centimeter. यानी कि y is equal to 6 centimeter. Let us write first the formula. As you know that, we know that electric flux density is a ratio of total flux per unit surface area with the so as d bar is given, also s is given, so we have to find psi. So we'll write psi is equal to product of d bar into s. अब हमें इसका magnitude find करना है, तो इसका भी हम ले सकते हैं magnitude as mod d bar. So it could be mod d bar into s. आप इसी तरह से लिख सकते हैं या फिर mod ले सकते हैं. अब देखिए d bar जो है वो दिया है 10y. Mod लेने की वजह से direction जो है वो निकल जाएगा into surface area. So we'll get psi is equal to 10 into y, you can see it is given 6 centimeter. So we'll write this as 6. So we written 6 into, isko meter mein likhenge, to ye hoga 6 into 10 raised to minus 2 meter. Ab humne isko meter mein convert kiya kyunki jo electric flux density wo diya hai meter mein, to ye bhi humne convert kiya meter mein. 6 into 10 raised to minus 2 multiplied by surface area hai 3. So it's simply a multiplication of 6 into 3, 18, 18 into 10 will be 180, 10 raised to minus 2. Ab do two digits se agar hum isko segregate karenge to ye aa jayega 1.8 coulomb. So the flux lines or flux that is passing will be 1.8 coulomb. So this is answer of our first question. Now let's come across the second question also. So the second question is given as a point charge of 30 nanocoulomb. Yani ki ek point charge jo hai 30 nanocoulomb ka ek given hai. So we'll write Q as 30 nanocoulomb. It is located at origin. So is wale ka jo point hai wo hai location origin ke upar 0 0 0. While plane y is equal to 4 carries a charge of 12 nanocoulomb per meter square. That means there is a plane, yani ki ek sheet hai with the coordinate what y is equal to 4. So ye y axis ke across ho sakta hai. Uska charge kitna hai dekhiye, 12 nanocoulomb per meter square. Charge to nahi diya hai, coulomb per meter square hota hai surface density, yani ki charge surface jo hai 12 nanocoulomb per meter square. So I have written this with the plane y is equal to 4. ये तो डेटा given है. अब क्वेश्चन क्या पूछा है, देखिए y find d bar, यानी कि flux density हमें find करना है at what location 0 minus 4 3. तो 0 minus 4 3 वाले location पे हमें find out करना है electric flux density. अब इस वाले क्वेश्चन को अगर हमें solve करना है तो simply हम एक schematic draw करेंगे with xyz plane, और उसमें ये पॉइंट्स हम सबसे पहले तो मैप कर लेंगे. सो लेट्स ड्रॉ इट. दिस इज आवर जेड एक्सिस, दिस इज वाई, और ये है एक्स. दिस इज एक्स वाई एंड जेड. अब देखिए जो चार्ज है 30 नैनोकूलम का है, उसका लोकेशन है 0 0 0, यानी कि ओरिजिन पे चार्ज इज प्लेस्ड है. ओके, अब हमें डी कहाँ पर फाइंड करना है, एट लोकेशन 0 minus 4 3. That means
x कोऑर्डिनेट 0 होना चाहिए, y कोऑर्डिनेट -4। तो देखिए y इस लाइन पे प्लस होता है और अगर हम इस डायरेक्शन में जाते हैं तो यहाँ पर ये माइनस होता है, और z प्लस है तो z प्लस यानी कि y और z के बीच वो पॉइंट होना चाहिए। सो लेट अस अज्यूम समवेयर अराउंड हियर द पॉइंट इज प्लेस्ड, पॉइंट P इज 0, -4, 3 यहाँ पर वो प्लेस्ड है। अब जो डेंसिटी यहाँ पर फाइंड आउट करना है वो इस वाले पॉइंट से है। सो जो वेक्टर या फिर फोर्स होगा वो फोर्स इस डायरेक्शन में आ सकता है फ्रॉम पॉइंट ये चार्ज Q टू P, इसका लोकेशन हम O लेते हैं। तो डायरेक्शन का किस तरह से आ गया O टू P, ये क्लियर हो गया। सेकंड टर्म दिया है व्हाइल प्लेन y इज इक्वल टू 4 कैरीज चार्ज डेंसिटी, यानी कि एक प्लेन है वो भी चार्ज कैरी कर रहा है। तो जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी है ये दो पैरामीटर से है, एक तो एक पॉइंट चार्ज की वजह से या फिर इस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से। सो फर्स्ट ऑफ ऑल विल फाइंड डी बार ड्यू टू पॉइंट चार्ज, ओके। सो लेट अस फाइंड इट एज डी बार इज इक्वल टू, हमें फॉर्मूला पता है, क्यू बाई 4πr² इंटू ar बार। अभी ar बार इज नथिंग बट वॉट यूनिट वेक्टर डायरेक्टेड फ्रॉम O टू P, तो इसको हम लिखेंगे क्यू अपॉन 4πr² इंटू r बार बाई मॉड r। नाउ लेट अस फाइंड r बार। r बार इज इक्वल टू, आप देख सकते हैं ये वेक्टर है, स्टार्टिंग पॉइंट है ओरिजिन यानी कि ओ बार माइनस टर्मिनेट हो रहा है पी के ऊपर, सो इसको लिखेंगे पी बार माइनस ओ बार, क्योंकि एंड पॉइंट माइनस स्टार्टिंग पॉइंट होता है, तो पी बार माइनस ओ बार। पी बार का लोकेशन है 0, -4, 3 और ओ बार का तो है 0, 0, 0 एक्स वाई जेड के अक्रॉस। तो x कोऑर्डिनेट देखिए 0 और 0 है तो वो तो इलिमिनेट हो जाएगा, y कोऑर्डिनेट -4, -0 यानी -4, सो विल बी गेटिंग -4ay। सिमिलरली z कोऑर्डिनेट 3, -0 इट विल बी +3, सो दिस इज आर r बार। नाउ विल फाइंड इट्स मैग्नीट्यूड, मॉड r विल बी अंडर रूट -4² + 3² इट कुड बी अंडर रूट 25 और जिसका रूट होता है 5, सो वी गॉट द डिस्टेंस। सो विल बी राइटिंग डी बार इज इक्वल टू क्यू इज 30 nC, सो दिस इज 30 × 10⁻⁹ अपॉन 4π। अब देखिए ये आर स्क्वेयर है तो 25 आ जाएगा, इंटू आर भी है तो आर क्यूब हम डायरेक्टली लेते हैं, दैट इज 5³ इंटू वैक्टर 4ay + 3z, ओके। नाउ इफ यू कैलकुलेट दिस पर्टिकुलर वैल्यूज दैट आई हैव ऑलरेडी बीन टेकन आउट, तो हमें जो ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी मिलेगा पॉइंट चार्ज की वजह से उसका वैल्यू होता है -76.39ay + 57.29az इन टर्म्स ऑफ पिको कूलम पर मीटर स्क्वायर। If you do this calculation, we'll get the same answer. अब इस वाले को हम consider करेंगे first, तो इसको हम लिखेंगे d1 bar, that is electric flux density due to a point charge q. Now let us come across the second possibility as d bar due to surface charge distribution. Now we have derived this formula as electric flux density due to surface charge distribution is, okay. So we have that formula as rho s by 2 into an bar. So hum isko likhenge d bar is equal to rho s by 2 into an bar. Ab isko like hum second component consider karenge as d2 bar, okay. Rho s to diya hai, only the point is normal vector ka direction kya ho sakta hai, तो उसके लिए देखिए इस वाले टर्म में अब हम ड्रॉ करेंगे प्लेन। प्लेन इज इक्वल टू क्या दिया, देखिए वाई प्लेन y इज इक्वल टू 4 है यानी कि ये प्लस में है
तो इट मे बी पॉसिबल दैट समवेयर अराउंड हियर द प्लेन इज केप्ड, वाई इज इक्वल टू प्लस फोर है। ठीक, अब देखिए ये प्लेन की वजह से जो भी फ्लक्स डेंसिटी इंट्रोड्यूस हो रहा है इस वाले पॉइंट पे, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो इसका डायरेक्शन इस तरह से आ जाएगा। अब अगर इस डायरेक्शन में है तो y प्लस इस डायरेक्शन में होता है और y माइनस इस डायरेक्शन में होता है। सो जो नॉर्मल कंपोनेंट हमें मिलेगा वो मिलेगा माइनस ए वाई। ओके, यू कैन सी इट हियर, प्लेन इस तरह से है, y इज इक्वल टू फोर, यानी कि एक्चुअली ये इस वाले डायरेक्शन में है। और जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी हम अप्लाई कर रहे हैं वो है इस वाले डायरेक्शन में। तो रेफरेंस तो y का है, तो अगर y का रेफरेंस है तो देखिए ये वाला पॉइंट कर रहा है नेगेटिव की तरफ, विच इज़ नेगेटिव y, तो ये आ जाएगा माइनस ए वाई। ओके, अगर सरफेस अगर x डायरेक्शन में होता तो हम माइनस वाई माइनस एक्स ले सकते थे, अगर प्लस z होता तो हम ले सकते थे माइनस z, तो ये आ जाएगा माइनस ए वाई। सो विल बी राइटिंग इट एज, यहाँ पर हम लिखेंगे ए एन बार विल बी माइनस ए वाई बार, तो ये आ जाएगा रो एस 12 10 रेस टू माइनस 9 बाई 2 इन टू माइनस ए वाई बार। सो दिस विल गेट कैंसिल, सो विल बी गेटिंग दिस एज माइनस 6 ए वाई नैनो कूलम पर मीटर स्क्वायर। अब हमें इन दोनों का एडिशन भी करना है, तो फाइनली लिखेंगे टोटल फ्लक्स डेंसिटी विल बी डी वन बार प्लस डी टू बार। अब डी वन तो पिको में दिया है और ये नैनो में, तो इसको हम कन्वर्ट करेंगे पिको में, तो हम इसको लिखेंगे माइनस 6 इंटू 10 रेस टू 3 ए वाई पिको कूलम पर मीटर स्क्वायर। ओके, सो 10 रेस टू प्लस 3 से अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए ये 10 रेस टू 3 इंटू पिको 10 रेस टू माइनस 12, बेस से मैंने पावर कैडिशन विल गेट 10 रेस टू माइनस 9, तो ओरिजिनली नैनो कूलम में मिल जाएगा। तो अगर हम 10 रेस टू 3 से मल्टीप्लाई करेंगे विल गेट दिस इज माइनस 6000 ए वाई। सो देखिए डी वन जो है वो है माइनस 76.39 ए वाई प्लस 57.29 ए जेड माइनस 6000 ए वाई। अब हम वेक्टर का एडिशन करेंगे, तो वाई कंपोनेंट विल गेट एडेड, ये भी माइनस माइनस है, तो इन दोनों का एडिशन आता है 6076.39 वाई डायरेक्शन में प्लस 57.29 इन जेड डायरेक्शन, तो ये आ जाएगा हमारा इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी विद द यूनिट पिको कूलम पर मीटर स्क्वायर। सो दिस इज हाउ वी हैव डिटरमाइंड द फ्लक्स डेंसिटी ड्यू टू पॉइंट चार्ज एज वेल एज ड्यू टू द चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। आई होप यू अंडरस्टूड दिस, थैंक यू।